हंगामा हो गया है। आप लोग गार्ड हैं, जय ना लड़ाई हो रहा है, जय देखिए, मारा मारी हो रहा है, जय ना देखिए ना, अस्पताल में सब घुस रहा है, जय देखिए, यही कौन? हाँ? जग जाइए गार्ड साहब, जग जाइए। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव कह रहे हैं बाहर झगड़ा हो गया है, जाइए देखिए ना। लेकिन गार्ड साहब हैं कि टस से मस नहीं हो रहे हैं। श्रीलाल शुक्ल होते तो इस पर गार्ड साहब की नींद को लेकर एक अलग से राग दरबारी लिख देते। कमबख्त नींद को क्या पता कि डिप्टी सीएम जगाने आए हैं। हंगामा हो गया है। आप लोग गार्ड हैं, जय ना लड़ाई हो रहा है, जय देखिए, मारा मारी हो रहा है, जय ना देखिए ना, अस्पताल में सब घुस रहा है, जय देखिए, यही कौन? हाँ? पूरा मामला बताते हैं। तेजस्वी यादव गुरुवार देर रात हाजीपुर अस्पताल पहुंचे थे, वो भी रात के अंधेरे में 1 बजे। अस्पताल प्रशासन को कानों कान तक खबर नहीं थी। इसके बाद जो कुछ भी दिखा वो हैरान करने वाला था। अस्पताल की व्यवस्था ऐसी कि तेजस्वी ने भी माथा पकड़ लिया। देर रात ही अधिकारियों को अस्पताल तलब कर कर्मचारियों और अधिकारियों की ऑन स्पॉट क्लास लगानी शुरू कर दी। करीब 1 बजे रात में तेजस्वी यादव गुपचुप तरीके से हाजीपुर सदर अस्पताल में दाखिल हुए और तेजस्वी यादव ने घूम घूम कर अस्पताल के हाल और इंतजाम का जायजा लिया। कौन सा मतलब है? 24 घंटे दवा मिलना ना हेल्प डेस्क है, ना सेंटर है। हाँ? तेजस्वी यादव के सीक्रेट ऑपरेशन के दौरान स्वास्थ्य व्यवस्था की कलई खुलती दिखी और अस्पताल से डॉक्टर नदारद मिले, दवा काउंटर भी बंद मिला। करीब 2 घंटे तक तेजस्वी यादव सदर अस्पताल हाजीपुर का कोना कोना छानते दिखे और अस्पताल प्रबंधन के हाथ पांव फूलते रहे। मरीजों और डॉक्टरों से पूछताछ के बाद तेजस्वी यादव अस्पताल के एक एक इंतजाम की पड़ताल करते भी दिखे। गड़बड़ियां मिली तो अधिकारियों और कर्मचारियों की मौके पर ही क्लास लगा दी। तेजस्वी यादव के सरप्राइज विजिट से सन्नाटे वाली रात में भी हड़कंप मच गया। तेजस्वी के गुस्से को देख सर्द रात में भी अधिकारियों के पसीने छूट रहे थे। गड़बड़ियों को देख स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को देर रात ही तलब कर दिया गया। स्लाइस कर दिए थे सारा सुलभ शौचालय ना जी, तो सारा सदर अस्पताल मेडिकल कॉलेज सब तो कवर कर दिया था जी सर। आपका भी किया था, रिपोर्ट में क्या था? हाँ, सब किया हुआ। एक नहीं दिखा हमको स्वीपर सुलभ शौचालय का। और दवा 24 घंटे होना चाहिए। 5 बजे क्यों बंद हो जाता है? इसको हटाइए, एजेंसी को ब्लैकलिस्ट कीजिए। तेजस्वी का नायक वाले अवतार का यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल है। लोग ये भी कह रहे हैं कि तेजस्वी जी ऐसे सरप्राइज विजिट अन्य जिलों में भी हो तो स्वास्थ्य सिस्टम ठीक हो जाए। हाजीपुर से संदीप आनंद की रिपोर्ट, बिहार तक।